لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين بارئ الخلائق أجمعين باعث الأنبياء والمرسلين والصلاة والسلام والتحية والإكرام على المشير النذير السراج المنير سيدنا ونبينا وشفيعنا إن شاء الله أبي القاسم محمد مظاهر جلالك وجمالك ولعنة الله على أعدائهم الشاكين فيهم والمنحرفين عنهم أجمعين أما بعد فقد قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم إني تارك فيكم الثقلين كتاب الله وعترتي أهل بيتي ما إن تمسكتم بهما لن تضلوا بعدي صلوات دو چیزیں چھوڑ کے جا رہا ہوں ایک اللہ کی کتاب اور دوسرے میری عترت جو میرے اہل بیت جب تک ان دونوں سے وابستہ رہو گے میرے بعد کبھی گمراہ نہیں ہوں گے اور ان دونوں کا رشتہ یہ ہے کہ ایک دوسرے سے جدا نہیں ہوں گے یہاں تک کہ حوض کوثر پر مجھ سے ملاقات کر لیں تو اگر انسان کو گمراہی سے بچنا ہے تو اہل بیت اور قرآن دونوں کو ساتھ لے کے چلنا ہوگا دو میں سے اگر کسی ایک کا دامن بھی ہاتھ سے چھوٹا تو ہدایت ممکن نہیں ہے فطرت کی اہم ترین شخصیت اور پہلی شخصیت جس کے سلسلے میں دو دن سے گفتگو کچھ تفصیل کے ساتھ ہے کہ بات یہاں تک آئی کہ غیروں نے علی کے متعلق کیا کہا ہے اپنوں نے علی کے متعلق کیا کہا ہے خود علی نے اپنے متعلق کیا کہا ہے تو بات یہاں آ کے کل رک گئی تھی کہ ان کی باتیں نقل تو کر دی جائیں لیکن سوال اس بات کا ہے کہ کیا ہم سمجھ بھی سکتے ہیں یہ تو سمجھا لیں کیا ہم سمجھ سکتے ہیں تو دو باتیں ہیں ایک تو رسول اللہ کی وہ حدیث کہ علی تم کو یا خدا نے پہچانا یا میں نے پہچانا یعنی میرے اور اللہ کے علاوہ تمہاری حقیقت تک کوئی پہنچ نہیں سکتا ایک دوسری بات یہ ہے کہ جو مولا اپنے بارے میں کیا فرماتے ہیں اس کو ملا کی کوشش ہوگی دوسری بات یہ کہ مولا جو اپنے بارے میں فرماتے ہیں ایک بات تو کل کہی گئی کہ میں زمین زدہ لیکن اگر علی کے اور اقوال پر نظر کرے تو ایک قول تو ایسا ہے کہ جو بالکل قرآن سے ٹکرا رہا ہے اب وہ بڑی مشکل بات ایک جگہ ارشاد فرماتے ہیں خود امیر المومنین سلام اللہ علیہ کہ نزلوا نزلونی عن الربوبیہ وارفعوا عنا حدود البشریہ نزلونی علی ربوبیہ ہم کو رب مت کہنا میں اللہ نہیں جس نے کہ جس نے خدا کے علاوہ لا الہ الا اللہ ہمارا عقیدہ ہے جس نے اللہ کے علاوہ کسی کو بھی رب سمجھا خدا سمجھا وہ بے دین ہے وہ کافر ہے خود مولا نے فرمایا نزلونی علی ربوبیہ ہم کو رب سے نیچے رکھو یعنی ہم کو رب
मत कहना, लेकिन दूसरा जुमला वरफाओ अन्ना हदूद अल बशरियत, हमको बशरियत के हदूद से ऊपर रखो, तो फिर रखेगा। बशरियत के हदूद से ऊपर रखने का मतलब क्या हुआ हकीम साहब? बशरियत के हदूद से ऊपर रखो हमको, यानी हमको बशर, ये तो मतलब हुआ ना। अच्छा, अगर बशर ना समझे तो बशर के बाद है क्या? अशरफुल मखलूकात कौन है? खालिक के बाद मखलूकात में सबसे पहले मखलूक का नाम क्या है? बशर। आप कहते हैं बशर कहो मत, बशरियत के हदूद से वरफाऊ अन्ना हदूद अल बशरिया, बशरियत के हदूद से ऊपर रखो, तो बशरियत के हदूद से ऊपर कहां जाएगा? जी अगर आप कह देते हैं सब, क्या दिक्कत है? आप जो कहिए वो कहिए, करना खबरदार। नज़लूनी अगर रबूबियत, हमको रबूबियत से नीचे रखना, तो ना अल्लाह कहने दे रहे हैं ना बशर कहने दे रहे हैं, तो ये तो खैर बाद में बात होगी। अब दूसरा सवाल यह कि मौला के इस जुमले का मतलब क्या हुआ? सबने समझ लिया ना कि हमको बशरियत के हदूद से ऊपर रखो, यानी मैं तुम्हारे जैसा, ये तुम्हारा मतलब सीधा सीधा, मैं तुम्हारे जैसा बशर नहीं हूं। अब आइए, कुरान ने हबीब के लिए क्या कहा आपने? कुल इन्नमा अना बशरुन मिस्लुकुम, आप कह दिए मेरे हबीब कि मैं तुम्हारे जैसा बशर हूं, तो कुरान अपने नबी के लिए तो ये कहे कि कुल इन्नमा अना बशरुन मिस्लुकुम, यहां सीधी चीज मौजूद, वैसे सुबह नहीं, कुल इन्नमा अना बशरुन मिस्लुकुम, आप कह दीजिए मैं तुम्हारे जैसा, तुम्हारे मिस्र मिस्र में तुम्हारे जैसा बशर हूं। उधर अली अपने लिए क्या कह रहे हैं? वरफाउ अन्ना हुदूद बशरिया, तो या तो ये कहिए कि माजल्ला अस्तगफिरुल्लाह, ये इल्जाम दुरुस्त है ना, सीधी सी बात। और अगर ये इल्जाम दुरुस्त नहीं है तो या तो इस हदीस को मान दीजिए कि ये हदीस की गलत है, दो में से एक सूरत होगी, या ये कि फिर वही बात कहिए कि भैया पहले हदीस का मतलब तो समझो, सलवात पढ़िए मोहम्मद वाले मोहम्मद, और आइए आप क्या, आप खुद क्या है अपने बारे में बताइए, क्या है आप? इंसान है, ठीक। इंसान की डिफिनेशन क्या है? अब आइए कुबरा फिर चलिए, परसों गए थे ना, आज फिर। इंसान की डिफिनेशन क्या है? इंसान की तारीफ क्या है? इंसान की परिभाषा क्या है? जवाब, इंसान की डिफिनेशन है हैवान, सबको पता है, हैवान प्लस नातिर बराबर इंसान। तो ये जितने लोग हैं इनके अंदर दो हिस्से हैं, एक जंबा हैवानियत और एक नुक का जंबा, जब ये दोनों मिल जाएंगे तो क्या कहलाएगा वो? इंसान। तो इंसान की तारीफ क्या हैवान है? हैवान, अच्छा नाते को जाने दीजिए आप, हैवान माने है जानवर, घोड़ा क्या है? हैवान। गधा क्या है? हैवान। खच्चर क्या है? बकरी क्या है? वसीयसन क्या है? नहीं, अभी का इंसान, देखिए बात अभी फंसेगी, इसीलिए मैंने और किसी को नहीं कहा कि बात ने हमारा गरीब आज क्यों पकड़े, वरना कहने को हम कह सकते थे तो बकरी क्या है? हैवान। घोड़ा क्या है? अच्छा हमको हैवान कहा क्यों जाता है? जो इंसान की तारीफ हैवान नातिक है, नातिक को हटाइए, आखिर हैवान कहा क्यों जाता है? कब जितने सिफात एक हैवान के अंदर पाए जाते हैं वो सारे सिफात इस इंसान के अंदर है। सलमान पहिए वापस चौ, जितने सिफात एक हैवान के अंदर है, जितने सिफात एक घोड़े के अंदर है, एक गधे के अंदर है, वो सारे सिफात वसीयसन के अंदर है। कैसे? घोड़ा खाता है, इंसान खाता है, घोड़ा अपने इरादे और इख्तियार से
उठता और बैठता है इंसान, घोड़े को गुस्सा आता है, इंसान को गुस्सा आता है, घोड़े के यहां नस्ल बढ़ती है, जज्बा शैवानी है इंसान के अंदर, जज्बा शैवानी है। तो जितने सिफात घोड़े के अंदर है उतने ही सिफात इस बशर के अंदर है, जितनी चीजें गधे के अंदर है उतने ही सिफात है। फिर फर्क हैवान घोड़ा भी है, हैवान हम भी है, हैवान गधा भी है, हैवान हम भी है, लेकिन फर्क क्या हुआ हम में और घोड़े में, कहा वो फकत हैवान है, लेकिन डिफरेंस यही से होगा, वो फकत हैवान है और हम हैवान के साथ साथ नातिक भी है। क्या इस नातिक का फायदा क्या हुआ, का फायदा यह है कि 2000 साल पहले का घोड़ा जहां था आज भी वही है, लेकिन 2000 साल पहले के हैवान नातिक में और आज के हैवान नातिक में जमीन और आसमान का फर्क है या नहीं है। तो जो सिफत घोड़े के अंदर वही हमारे अंदर, फर्क क्या है, वो फकत हैवान है, हम हैवान नातिक है, इसमें कोई शक नहीं है कि रसूलुल्लाह भी बशर है। अभी आ नहीं रहे आप लाइन पर, इसमें कोई शक नहीं है, हम भी बशर है, पैगंबर भी बशर है, जैसे हम भी हैवान है गधा भी हैवान है, लेकिन एक गधे में और एक हैवान नातिक में कितना फर्क आया, सिर्फ एक नातिकियत बढ़ने की वजह से। बेशक पैगंबर भी बशर है, हम भी बशर है, लेकिन हम फकत बशर है, हम सिर्फ बशर है। और रसूलुल्लाह कुरान में आगे शब्द आधी है क्यों बोलते हो, कुरान ने बेशक कहा कौन इनमा अना बशर मिस्लुकुम, मैं तुम्हारे जैसा बशर हूं, लेकिन अगला जुमला भी तो है यू हा इलैका, मुझ पर वही नाजिल होती है, जो फर्क एक हैवान और हैवान नातिक में है वही फर्क एक आम बशर और उस बशर में जिस पर वही इलाही नाजिल है। सलाम पढ़िए मोहम्मद वाले मोहम्मद, नबी की हदीस समझ आ जाएगी। अली तुमको या मैंने पहचाना या आज का अखबार पढ़ा आप लोगों ने नहीं, अभी ताला ताला लगे आज के अखबार के सुनिए, कोई अखबार में हर खबर सही थोड़ी होती है, हमारी भी खबर गलत हो सकती है, मगर सुनिए खबर यह है कि मालेगांव की सारी भैंसों ने दूध देने से इनकार कर दिया, खबर ये, और सारी भैंसें जो है वो अपने मालिकों से आजाद होकर एक जगह इनकी कॉन्फ्रेंस हो रही, क्या बहुत जुल्म सह चुके हैं, बहुत अत्याचार सह चुके हैं, ये इंसान इतना जालिम है हमारा दूध भी खाता है, और जब हम कुछ किसी काबिल नहीं रह जाते तो हमारे चमड़ों को पैरों में पहनता है, हमारा गोश्त भी खाता है, लिहाजा इनकलाब जिंदाबाद, और आज के बाद से जो है हम किसी इंसान के जेर असर सारे जानवरों के नकीब हो गई कि हम इंसान के कैदी बन के नहीं रहेंगे। इत्तेफाक से जब चाय में दिक्कत हुई, शब्बीर भाई कहने लगे मौजी साहब आज तो चाय मुश्किल, मैं क्यों कहने भाई सोने आप दूध ही नहीं है, हमने कहा यार तो वैसे ही बगैर शक्कर की चाय पीते, और उस पर जो है वो गजब खुदा के अगर बगैर दूध की हो गई तो वो बिल्कुल नहीं, ये चक्कर क्या कर रहे सब हड़ताल साहब, वो हम कॉन्फ्रेंस हो रही है भैंसों की, हमने अच्छा चलो हम भी चलते हैं, शब्बीर भाई को लिया और चल पड़े, और वहां बाकायदा नारेबाजी हो रही, इनकलाब जिंदाबाद, जुल्म नहीं बर्दाश्त करेंगे और नहीं करेंगे। इत्तेफाक से एक डॉक्टर साहब आ गए, कुछ नेता टाइप के थे, कहना भी देखो हम तुम्हारे दर्द को समझते हैं, आप लोगों की तकलीफ को हम समझते हैं, लेकिन एक बात ये बताइए कि आप इंसानों से अलग तो हो जाइए, ठीक है हम भी वकालत करते हैं, अगर आप बीमार पड़ गई
तो दवा इलाज कोई हकीम है आपके यहाँ? तो उसमें जो कुछ नेता टाइप की गाय थी, उसने अभी हकीम क्या होता है का बस उस डॉक्टर साहब को मौका मिल गया। कहा ठीक, हम वादा करते हैं मौलाना साहब हमारे जिम्मेदार, ये किसी की माने ना माने, लेकिन अपने कौम की तरफ से हमने कहा मैं वादा करता हूं जो डॉक्टर साहब कहते कि अगर आप लोग ये तय करके बता दीजिए कि आप इधर वो भी हैवान हम भी हैवान, बस फर्क यह कि वो फकत हैवान है हम हैवान नातिक, इसीलिए आप अपने जैसे हैवानों से छुटकारा चाहते हैं तो हैवान नातिक से छुटकारा दिला देंगे। लेकिन हैवान नातिक क्या होते हैं? तबीब और डॉक्टर। ये तबीब क्या होता है? बस आप यही बता दीजिए कि हैवान नातिक के कौन से सिफात है, जाने दीजिए सिर्फ एक सिफत है तबाबत, इसी को बता दीजिए। आप समझ पाए नहीं समझ पाए, मैं वादा करता हूं कि सारी भैंसों को आजाद करा दूंगा। अब साहब कॉन्फ्रेंस शुरू हुई, यूपी की भैंसे आ गई और कलकत्ते की भी आ गई, यूरोप अमेरिका की भैंसे आ गई, तो भैया तबाबत क्या है, ये डॉक्टरी क्या है, सर जोड़ के लाख बैठे। तीसरे दिन जो हम फिर पहुंचे डॉक्टर साहब के साथ, तो पता चला साहब के हमारी समझ में कुछ नहीं आता कि हकीम क्या होता है, ये तबाबत क्या होता है। ये सारी दुनिया के हैवान मिलके एक हैवान नातिर की एक सिफत के चक्कर में पड़े है। सारी दुनिया के हैवान मिलकर के हैवान नातिर की एक सिकट सिफत के चक्कर में आए तो किसी सूरत से समझ में आ जाए, किसी सूरत से समझ में आ जाए। लेकिन सबने हमारे बस में नहीं है। उसमें से एक चालाक थी, उसने कहा डॉक्टर साहब हम तो नहीं समझ पाए, वल्ला आप ही समझा दीजिए कि तबाबत क्या है। सलवात पढ़िए मोहम्मद वाले का। हम तो नहीं समझ पाए, आप ही समझा दीजिए तबाबत क्या है। भाई हमको जो वक्त दीजिए, हम पूरा तैयार करके आएंगे। सारे जो बड़े बड़े डॉक्टर्स थे उनको बैठला करके और बिल्कुल ब्रीफ एक 3 पेज का मकाला उन्होंने तबाबत कहते किसे है लिख के तैयार किया। अब फिर गए सारे जानवर फिर इकट्ठा है, भगवान नातिक का एक नुमाइंदा पहुंचा और अब उसने जो है 3 पेज 3-4 बार पढ़ के सुना दिया। और अब पूछे भैया हमने बताया हमारी सिफत क्या है, आपकी समझ में आया? सारी दुनिया के जानवर मिलके बैठे हैं और सारी दुनिया के हैवान इकट्ठा होके यहाँ मौजूद हैं और एक हैवान नातिक सारी सिफात नहीं अपनी एक सिफत बयान कर रहा है। सारी दुनिया के हैवान मिलके भी चाहें तो हैवान नातिक की एक सिफात समझ लेंगे। कहा डॉक्टर साहब में कमी है, डॉक्टर साहब पढ़ नहीं पा रहे हैं, डॉक्टर साहब बयान नहीं कर पा रहे हैं। कहा उसके तो जितना बस में था सब बयान कर दिया। हैवान नातिक के बयान में कमी नहीं है, हैवान के भेजे में कमी है। जैसे सारी दुनिया के हैवान मिलकर के हैवान नातिक की एक सिफत को नहीं समझ सकते, वैसे ही बशर की भी है 2 किस्में, एक है खाली बशर, एक है वो बशर जिस पर अल्लाह की तरफ से वही नासिल होती है। दोनों का फर्क क्या है? एक है खाकी बशर, एक है नूरी बशर। जैसे सारी दुनिया के हैवान मिलकर हैवान नातिक की एक सिफत को समझ नहीं सकते, वैसे ही सारे खाकी बशर मिलके नूरी बशर की एक सिफत को समझ पढ़िए मोहम्मद वाले मोहम्मद। नूरी बशर है, हम खाकी बशर है, वही फर्क है जो एक हैवान और हैवान नातिक में है, वही फर्क है नूरी बशर में और। अच्छा अब आइए, या तो हो गया ना, पैगंबर ने क्या फरमाया, या मैंने पहचाना या खुदा ने पहचाना। अब अगर कोई हैवान नातिक किसी डॉक्टर को समझना चाहे, समझ लेगा नहीं समझ लेगा? तो अगर आप कहिए यह जुमला कि तबाबत को या तो खुद डॉक्टर समझा है या इंसान समझते हैं, कोई बुरी बात कही आपने? वैसे ही नूरी मखलूक को या खालिक नूर समझेगा या पैगंबर समझेगा, खुद नूरी है। यहां तक तो आप आ गए ना। अब आइए एक बात और,
उस दिन जरा सा छेड़ के रह गए थे हम खैबर वाली बात। सलमान पढ़िए बात। हमको रब न कहना मगर बशरियत के हुदूद से हमको ऊपर, क्या मतलब हुआ इसका? तो एक तो यही फर्क हो गया कि तुम खाकी बशर हो, अपने ऊपर कयास मत करना। कितना बताया था उस दिन, याद है आपको? 30 टन। पुराने जमाने में अरबों में एक एक आदमी 4,000 सवार के बराबर होता। चुनांचे खुद हजरत शामी, जिसको जनाब कासिम ने कत्ल किया, उसके रुके मर्जी में गलत लिखा अजरक, प्रिंट की मिस्टेक, अजरक, हाँ अजरक, जिस कमरे के मामले में सलवात पढ़िए मोहम्मद वाले। तो वो अजरक के शामी भी कहते हैं 4,000 सवार के बराबर था। लाख आदमी हजारों सवारों के बराबर हो, लेकिन इतना किसी के अंदर दम नहीं है कि कोई 32 टन का किसी में दम नहीं। फितरत क्या है कि जो चीज हम लोगों का बचपना था, तो हमारे वो गांव में जा रहते नहीं बुलाया, वह एक नाटा आता था, और वो नाटा जो है पैर में अपने बांस बांध लेता था। बचपना था हम लोगों का, खूब पीछे पीछे भागते, बांस खूब ऊंचा ऊंचा उठा था। तो लड़कों का मिजाज क्या, हम लोगों का कैसे चलता है? तो फितरत क्या है कि जो चीज हमारे बस में नहीं है, जो चीज हमारे अख्तियार में नहीं है, उसको आदमी कैसे देखता है? ऐसा होता नहीं होता। हैरत का आलम यह है कि 320 क्विंटल का दरवाजा जब मौलाए कायनात पे उखाड़ा, सर पे नहीं रखा, पीठ पर नहीं लिया, लटकाया नहीं, पूरे जिस्म में सबसे कम वेट जिस हिस्से पर उठ सकता है उस पर अली के क्या है 32 टन का। इस पूरे अरब में कोई इतना बड़ा बहादुर है जो 32 टन का दरवाजा उठा ले हाथों पर? फितरत क्या है कि जैसे ही अली के हाथ में दरवाजा होगा, ये रिवायत में अपनी तरफ से कह रहा हूं यार, किसी ने ना ऊपर देखा ना नीचे, कहिए तुम कैसे कह सकते हो? हमने कहा अगर ऊपर नीचे देखा होता, जब इनके हाथ में दरवाजा पब्लिक में, या रसूल अल्लाह वो देखिए, अली को देखिए, दरवाजा पब्लिक गुजर रही है, नबी ने क्या कहा? हाथ क्या देखते हो, नीचे देखो। इसका मतलब क्या हुआ कि इतने खौफ से हाथ पर निगाहें टिकी थी कि इनको होश ही न रहा कि नीचे देखा जाए। अब जब नीचे देखा तो क्या हुआ? इतना बशरियत सुना रहा था हमको, बशरियत के हुदूद से नीचे देखो। अब नीचे क्या था? पैर जमीन पर नहीं है ना मौला। ये बताइए आपका, हमारी जाने कुर्बान, 32 टन का दरवाजा ही कम है? यही आपने हाथ में ले लिया क्या कम है? ये पैर जमीन से उठाने की क्या जरूरत है? अजब नहीं मौला आवाज दे कि ये आज के लिए नहीं उठाया है, आज का काम तो ये दोनों पैर जमीन से उठाए हैं तुम्हारे जमाने के। क्या मतलब? आप लोग अखबार पढ़ते हैं ना, मूछों के जरिए कार खींचते हैं लोग, बड़ा अखबार नहीं पढ़ा, कान में बात करके इतने गुम में उठा ली, आप उठा लीजिए ना भैया, तब वो खाता हूं, आप खाते हैं जैसे वो रहता वैसे आप रहते हैं, वो मूछों से कार क्यों खींच ले रहा है? वो अपने कान से ये हाथ नीचे क्यों उठा ले रहा है? आप क्यों नहीं उठा पाते? जवाब क्या है? इसको कहते हैं मश्क, इसको कहते हैं रियाज। उसने चूंकि मश्क की है इसलिए मोछों से कान खींच ले रहा है, कान से नीचे उठा ले रहा है। मौला आवाज दे दी है, मैंने आज के लिए नहीं, ये तुम्हारे जमाने के लिए। अगर पूरे पैर दोनों जमीन से न उठते
तो कल का मॉडल ये कहता कि जब आज के मिलावटी दौर में आदमी मोछों से कार खेच सकता है तो उस जमाने में अली ने भी मस्त कर ली, अली ने भी महारत पैदा कर ली, पिस्तौल उठा लिया का जब तुम्हारे सामने इस तरह की बात आए सलवा पढ़िए मोहम्मद वाले। जब तुम्हारे सामने इस तरह की बात आए कि अली ने मश्क की थी, अली की रियासत थी, अली की मेहनत थी, तो तुम सिर्फ इतना कहोगे कि ठीक अली ने मश्क किया था। आप 32 टन नहीं, 32 किलो, 32 किलो नहीं, 32 पाव, 32 पाव नहीं, 32 ग्राम, आने जाने दो कपड़ा उतार, उसका भी बोझ मत रखो, पर जितने में सतह और तय हो सके उत्ता कर लो, कोई वेट मत लो, उठाओ एक पैर, उठा लिया कहा दूसरा उठाओ, कल ये नहीं हो सकता कल क्यों नहीं हो सकता, कहा हम है बशर, और खसूसियत यह कि जमीन अपनी तरफ खींचती है, जब तक हम बशर हैं तब तक दोनों पैर जमीन से नहीं उठा सकते। अली ने दोनों पैर उठा के बताया कि देखो जिसम रखते हैं इसलिए अल्लाह मत कहो, दोनों पैर उठा लिए इसलिए तुम्हारे जैसे बशर हैं। जिस्मानियात से मुबर्रा वरफाउ अन्ना हुदूदल बशरिया, अपने जैसा बशर भी हमको न कहना, इसलिए कि जब तक खाकी बशर होगा इंसान तो उसके दोनों पैर जमीन से उठ नहीं सकते हैं, घास सेकंड के लिए चाहे मश कर ले आदमी लेकिन बाकायदा दोनों पैर जमीन से उठ नहीं सकते, तो न हम तुम्हारे जैसे बशर हैं इसलिए कि दोनों पैर हमने जमीन से उठा लिए, न हम अल्लाह हैं इसलिए कि जिस्म रखते हैं, उधर तुम फकत बशर हो हम नूरी बशर हैं, जैसे सारी कायनात के हैवान मिल करके हैवान नातिक की एक सिफत को नहीं समझ सकते, वैसे ही दुनिया के सारे खाकी बशर मिल करके नूरी बशर की किसी एक सिफत को भी समझ नहीं सकते हैं। अब पैगंबर का वो जुमला आसान हो जाएगा, अली तुमको या मैंने पहचाना है या खुदा ने पहचाना, और नबी का दूसरा जुमला भी तो है, मुझको भी या तुमने पहचाना है या खुदा ने पहचाना है, तो ना अली को कोई पहचान सकता है ना नबी को कोई पहचान सकता है, क्यों कहा इसलिए कि अली भी नूरी बशर है नबी भी नूरी बशर है, तो मसला सिर्फ अली और नबी का नहीं है, मसला सिर्फ अली और नबी का नहीं है, मसला जैसे हैवान और हैवाने नातिक का है कि कोई हैवान किसी भी हैवाने नातिक को समझ, वैसे ही अब नबी और अली तक बात नहीं है, कोई भी खाकी बशर किसी भी नूरी बशर को चाहे वो अली की जात हो चाहे फातिमा की जात हो चाहे हसन की जात हो चाहे हुसैन की जात हो छोटा सा जमीन में कोई बशर किसी को समझ नहीं सकता, ये उनका कर्म है कि अपने आप को कुछ नीचे उतर के पहचानवा दे। सवाल तो ये मोहम्मद वाले Oh,
साथ हो, जो नूरी है, चाहे अली की साथ हो, चाहे नबी की साथ हो, जनाबे फार शाहजहां जी कहते हैं 5 मिनट के लिए सुनिए, सलवात पढ़िए मोहम्मद। जानवरों का देखिए मिसाल पर हमारी इतराज में बात समझाने के लिए सिर्फ कही जाती है। तो हैवान हैवान है ना, हैवान हैवान है, वो हैवान नाते का मुकाबला, लेकिन अगर उस्ताद माहिर हो, अभी है जगह, अगर उस्ताद माहिर हो तो मेरे पास लैपटॉप में है, तोता भी तिलावत कर रहा है सूर्य की, और वल्लाह पूरा पढ़ा उसने, ये कहां से पढ़ लिया, तो जानवर है, परिंदा हैवान है, कहने अगर उस्ताद माहिर है तो कुछ हैवान नातिक अपने सिफात हैवान के अंदर ही मुंतकिल कर देता है। शर्त यह है कि उस हैवान के अंदर भी कुछ सलाहियत हो, हर हैवान को थोड़ी, चुनांचे हमने देखा कि जहां खाकी बशर में सलाहियत पाई गई वहां नूरी बशर ने अपने सिफात मुंतकिल किया। चुनांचे रिवायत कहती है पैगंबर का मशहूर जुमला, फातिमा तो बस अतुम मिलनी, फातिमा मेरा जुज है। लोगों ने कहा यार ये हदीस पता नहीं है, फातिमा मेरा जुज है का मतलब जो सिफात पैगंबर के वही फातिमा में होने चाहिए। चलो फातिमा का इम्तिहान लिया जाए, हालांकि इम्तिहान में क्या क्या कोशिश नहीं, मौला का इम्तिहान हुआ। सलवात पढ़िए मोहम्मद। बड़े होने के बाद ना कोई रट पाता है ना याद होता है, इसीलिए कहा गया हलेल मफिस्तगार का नक्श फेल हजार, बचपने की तालीम पत्थर की, तभी का फकरा मैं मदीना तो लेल हुआ थी उसके। चले आज जरा इनका इम्तिहान लिया जाए, कहा गया कहिए 10 आदमी थे, कहिए करने साहब आपसे कुछ पूछना है पूछो, मगर एक शर्त है साहब, सवाल तो एक होगा मगर जवाब अलग अलग दीजिएगा। चलो एक साहब कहना जी बताइए इल्म बेहतर है कि माल, हजरत ने फरमाया इल्म बेहतर है, क्यों, कहा इसलिए कि माल खर्च करने से कम होता है, इल्म खर्च करने से। दूसरा आया कहना साहब बताइए इल्म बेहतर है कि माल, फरमाया इल्म बेहतर है, कहा क्यों, कहा इसलिए कि माल ज्यादा दिन तक रखे रहने से पुराना हो जाता है, इल्म के ऊपर पुरानापन नहीं आता। तीसरा आया उसने पूछा इल्म बेहतर है कि माल, इमाम ने कहा माल, इमाम ने फरमाया इल्म। आज अखबार में खबर और छपी है कि वो एक डॉक्टर का अगवा हो गया, जानते हैं कि वो अगवाकारों ने मांगा क्या है, डॉक्टर साहब को इस शर्त पे छोड़ा जाएगा कि अपनी आधी तबाबत दे दे, इंजीनियर साहब कुछ डाकू उठा लेते हैं और ये शर्त लग रहे थे आधी इंजीनियरिंग का इल्म हमको दे दे, हम इनको छोड़ देंगे तावान के तौर पर। आज तक कहीं सुना आपने कि किसी को जो है वो उसके इल्म लेकर के छोड़ा जाए, हमेशा तावान किसका होता है। चौथा आया उसने पूछा यार इल्म बेहतर है के माल, मौला ने कहा इल्म बेहतर है, कैसे, कहा इसलिए कि माल की हिफाजत करनी पड़ती है, इल्म खुद साहिब इल्म की हिफाजत करता है। पांचवा आया इल्म बेहतर है के माल, फरमाया इल्म बेहतर का, क्यों, कहा इसलिए कि माल फिरौन और कारून का तरका है, अंबिया का तरका, दसों आते रहे और इमाम जवाब देते रहे, नुक्ता यहां, जब दसों खत्म हो गए तो पता मौला ने कहा क्या, फरमाया वल्लजी नफ्सी बियदे, कसम है उस अल्लाह की जिसके कब्जे कुदरत में अली की जान है, अगर इस वक्त से लेके मरते दम तक सही सवाल करते जाओ तो अली जवाब देता जाएगा, इल्म बेहतर है, इल्म बेहतर है, इल्म बेहतर है, कोई जवाब तकरा अली के यहाँ कमी नहीं है, कमी तुम्हारी है कि 10 से ज्यादा किराए के आदमी तुम्हें नहीं देते। सबका दिया गया वैसे ही आएंगे लोग, फातिमा तो मेरा पा रहे,
बात गाल चली थी कि अगर जो है वो ज़र्फ हो तो हैवान नातिक कुछ सिफात अपने हैवान में मुंतकिल कर देता, वैसे ही अगर ज़र्फ हो तो नूरी बशर अपने कुछ सिफात खाकी बशर के अंदर ही मुंतकिल कर देता है। चुनांची आए परे सैयदा पर फातिमा का इम्तिहान लेने के लिए, इम्तिहान क्या है, पैगंबर की खसूसियत ये थी कि उनके हाथों पर सनरेज़े कलिमा पढ़ते थे और पैगंबर ने कहा फातिमा मेरा जूस है, तो फातिमा के अंदर भी ऐसे बात होनी चाहिए, अगर हो गया तो ठीक वरना कहीं सब चाहने वालों ने डर लिया, ठीक आ गए दरवाजा खटने यहां तो सब पता है, बजाय इसके शहजादी आती दरवाजे तक कमीज आ गई, क्या है आपसे नहीं कुछ है, कबीर कहा हमें फातिमा से मिलना है, वो तो नहीं आ सकती, जो काम है बता दो, कहने वो आपसे काम नहीं है, काम तो उन्हीं से है, वो तो नहीं आ सकती, कहा नहीं आ सकती तो फिर हम जा रहे हैं, जाइए, जैसे ही ये लोग पलटे पलट के आवाज क्या दी कनीज़े फातिमा ने, हम तुमको जाने से मना नहीं करते, जाओ मगर अपने हाथों में जो संग्रेजे लाए हो कनीज को देते जाओ, पहले देसी बता चुका करी इनको कैसे पता, मुझे नहीं जानता भाई, आए फिज़ा के हाथ में संग्रेजे दे दिए, जैसे ही कनीज से फातिमा के हाथ में संग्रेजे पहुंचे सदा निकली अशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाह, अब तो और आ गया ही एक मतलब कनीज ने आवाज दी इसको क्या देते हो रुके रहो, और ये कह करके जनाबे फिज़ा ने बस अंग्रेजे उठा के मारे जमीन पर, जैसे ही जमीन पर आए उस दिन ईसा का किस्सा सुनाया था, जैसे ही जमीन पर आए सरो जवाहरात में तब्दील हो गए, एक मतलब फिज़ा ने आवाज दी ए फातिमा का इम्तिहान लेने वालों पहले कनीज को पहचान लो, फिज़ा के अंदर खसूसियत कहां से आई, फिज़ा भी तो खाकी ही इंसान है, का जब सर देखा तो नूरी बशर ने खाकी बशर के अंदर से बदबदियत कर दी है, सलाम कहिए मोहम्मद वाले मोहम्मद, चाहे जितनी तरक्की कर ले जाए हकीकत अहले बैत, हकीकत अनवार तैयबा, हकीकत मोहम्मद व आल मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम, नहीं है कि सिर्फ नबी व अली बल्कि अहले बैत की कोई भी फर्द हो, चुनांचे जब अहले बैत के अखलाक पर आप नजर डालेंगे, यही वजह है कि सबका अखलाक एक जैसा नजर आता है, पैगंबर इस्लाम का हाल क्या है, मौलाए कायनात का हाल क्या है, पूरा सिलसिला है वैसे ही अखलाक, आदमी गाली दे रहा है, आदमी बुरा भला कह रहा है और उल्टे पैगंबर उसकी अयादत को पढ़ चुका नहीं सुना चुका हूं, उसकी अयादत को जा रहे, वो इंसान दुश्मन का सिपाही है मगर जब तक सेहराब न हो जाए तब तक सामने से बर्तन न हटाया जाए, क्या नहीं इमाम हसन अस्करी अलैहि सलाम मस्जिद में थे, एक आदमी मस्जिद में दाखिल हुआ, जैसे ही मस्जिद के अंदर दाखिल हुआ वैसे ही उसने इमाम को जो देखा तो बुरा भला कहना शुरू कर दिया, गलत या सही अभी अगर आ करके हमको इस वक्त में जब क्या पकड़ा दो चार आदमी खड़े होंगे कि नहीं होंगे, इंसाफ की बात खड़ा हो जाएगा, इमाम को आके मस्जिद में इमाम के मुंह पर बुरा भला कह रहा है, चाहने वाले क्या बच रहे हैं सबके कब्जे शमशीर पर हाथ पहुंचा, आपके इमाम ने क्या कहा खबरदार चला गया, वहां पर वो इत्तेफाक से फार्मर था किसान था खेती करता, दूसरे दिन इमाम उसके खेत पर पहुंच गए, अच्छा जिससे मोहब्बत है उसकी गाली भी अच्छी लगती है और जिससे मोहब्बत नहीं है उसका सलाम भी
बुरा लगता है। इमाम ने कहा सलाम अलैकुम। वालेकुम सलाम, ऐसे कहते हैं ना जो आदमी दबा होगा, वालेकुम सलाम। कहा भाई खेती कर रहे हो? जी हाँ। कितना पैदा हो जाएगा? सुनिए, कितना पैदा हो जाएगा? चूंकि तपा है, मैं कोई अल्लाह हूं, मैं कोई खुदा हूं, मुझको क्या पता कितना पैदा हो जाए। हम कब कह रहे तुम खुदा हो? आदमी जब काम करता है तो एक उम्मीद लेके, एक तवक्को लेकर के। तुमको कोई तवक्को तो होगी ना, कुछ उम्मीद तो होगी ना कि तुमको इसमें कितना पैदा हो जाए। उन्होंने कहा मम्मी कितने की है? हजरत पहले से थैली में रख के लाए थे, निकाला, कहिए लो ये मेरी तरफ से, बाकी जो पैदा होगा वो तुम्हारा। अब वो आदमी सोचेगा नहीं सोचेगा? उस दिन वाली बात याद है कि पैगंबर का मिजाज क्या है? हिदायत उम्मत की लालच, या हिदायत के खातिर क्या कुछ नहीं करते। अब सुन यार, इनको पहले से कैसे पता कि हम इतना कहेंगे ये उतना ही थैली में, उतना ही थैली में रख के लाए थे, इनको कैसे पता कि मैं इतना ही कहूंगा, इतना ही कहने वाला हूं। ये वाकई चारशीन रसूल है, और इसका मतलब बात सही है। इमाम तो चले गए, वो सोचता दूसरे दिन उसी वक्त पर फिर उसी मस्जिद के दरवाजे पर आया, और अब इमाम की तारीफ जारी है। एक मरतबा इमाम मुड़े अपने असहाब की तरफ, देखा, देख लिया, कत्ल कर देना इसके हक में बेहतर था जो तुम लोग चाह रहे थे, या अब रास्ता और हिदायत की राह दिखला देना इसके हक में बेहतर। अब समझे अहले बैत का सबका मिजाज क्या है? गाली खा के बहिश्त का दरवाजा दिखलाना चाहते हैं, शहीद मिजाज कि मैं घुमा फिरा के आपको जहां लाना चाहता हूं, जैसे नबी का खोर मशहूर है। सलवात पढ़िए मोहम्मद वाले का। नबी का अखलाक मशहूर है। कुरान ने कहा इन्नका लअला खुलुकिन अज़ीम, हम आपने आपको खुलक अज़ीम पर फ़ायज़ किया। वैसे इमाम हसन के अलकाब में लकब क्या है? खुलक हसन मशहूर है। जैसे शजाअत हुसैन मशहूर है, जैसे शजाअत अमीरुल मोमिनीन मशहूर है, वैसे इमाम हसन का क्या मशहूर है? खुलक हसन। इससे बढ़ करके और अखलाक क्या हो सकता है? इससे बढ़ करके और खुल्क इमाम तक क्या हो कि जब हजरत इमाम हसन सलामुल्लाह अलैह ने जब हजरत ने सुलो फरमा ली, तो वही लोग जो कल तक इमाम के लश्कर में शामिल थे, जब इमाम ने सुलो कर ली तो पता क्या किया? गए मुसल्ला खींचा इमाम का, और किस अंदाज से सलाम किया भाई? अस्सलामु अलैका, हिम्मत नहीं पड़ती इन जुमलों को दोहराने की, अस्सलामु अलैका या मुदिल्लल मुमिनीन, सलाम हो आप पर ए मोमिनों को जलील करने वाले। गोया इनका कहना था कि इमाम ने सुलो करके मोमिनों को जलील, मगर कोई तारीख नहीं कहती कि इमाम अलैहिस्सलाम ने एक लफ्ज भी ऐसे लोगों के लिए कहा हो कि तुम मुझको क्या कह रहे हो, मेरे लिए इस तरह के जुमले क्यों इस्तेमाल कर रहे हो। यही नहीं, ये तो चलिए फिर भी परदेश की बात है, ये तो फिर भी बाहर की बात है। जब मदीने से इमाम सलामुल्लाह अलैह बाहर गए, इस वाकये को शेख अब्बास कुमी ने भी लिखा है और दीगर मौरखों ने भी लिखा है, तक इतना मशहूर है कि सारे बच्चों को याद है कि इमाम कहाँ है, मदीने के अंदर है, बनी हाशिम का घराना मालूम है, खानदान बनी हाशिम का इल्म सबको है, बाहर से आने वाला, यहां मैं परदेसी हूं, आप लोग सब मकामी हैं, लेकिन एक मकामी की हिम्मत नहीं है एक परदेसी को एक जुमला कह दे। वहां उल्टा था, इमाम मकामी थे और वो शाम से आने वाला वो परदेसी है, जो मुंह में आया बकता गया, जब बक चुका बक्के थक चुका, तो एक मरतबा इमाम अलैहिस्सलाम मुस्कुराए, भूखे हो खाना खिला देंगे, मकरूज हो कर्जा अदा कर देंगे, सवारी नहीं हो इंतजाम कर देंगे। हमने तो भाई पढ़ा, हमको तो बहुत खराब लगा,
अगर ये खराब शियत की मोहब्बत की पहचान है कि इमाम की बात पर इतराज, वो क्या करते हैं मसले तो क्या? आपके यहाँ अब्बास मौजूद है, आपके यहाँ मुस्लिम मौजूद है, आपके यहाँ अच्छा हाँ, जब एक मामूली से नौकर को अगर कोई बुरा कह दे तो आप बर्दाश्त न करेंगे, और वहां शाम से आ करके आदमी इमाम को बुरा भला कह रहा है, अब्बास ने कैसे बर्दाश्त किया, मुस्लिम ने कैसे बर्दाश्त किया, अकबर ने कैसे बर्दाश्त किया, और खानदान वालों ने कैसे बर्दाश्त किया, कोई बर्दाश्त कर सकता है? इसके अलावा कोई जवाब आपके पास नहीं है कि इमाम ने हुक्म दिया होगा तभी चुप थे, वरना चुप रहने का सवाल ही पैदा नहीं होता। तो मौला ठीक है आप कुछ ना कहते, आपने इनको रोका क्यों, आपने इनको खामोश क्यों किया? वो बदतमीजी कर रहा था, खानदान वाले जवाब दे देते, आप चुप रहते। अजब नहीं आवाम आवाज दे, हमको गाली दे रहा था, अब्बास बढ़ के कत्ल कर देते क्या होता, कहा जाता। जो इंसान आके इमाम को गालियां दे रहा है, जो इंसान आके इमाम को बुरा भला कह रहा है, उस इंसान का अगर कत्ल हो जाए तो जाएगा कहां, जहन्नम में ना। लेकिन जब वो कह चुका अच्छा किसी के लिए, ये नुस्खा भी हमारे लिए अखलाक का इमाम की तरफ से, क्या आदमी तुमको बुरा कहना बकरे दो, कब तक बकेगा? एक नुस्खा, शिया घर में पैदा होने से थोड़ी कोई शिया होता है, मुसलमान घर में पैदा होने से कोई मुसलमान नहीं होता। जब तक अपने इमाम की जिंदगी को पढ़ के उसको अपनी जिंदगी में बरतने की कोशिश न करे। इमाम ने क्या हमको पैगाम दिया, तुमको गाली दे रहा है पकड़े तो, तुमको बुरा भला, कभी तो थकेगा, कभी तो चुप होगा, पकता रहा, जब पक चुका पक के थक चुका तब इमाम बोला, बीच में कुछ नहीं बोले, मुस्कुरा के भूखे हो खाना खिला देंगे, मकरूज हो मुसीबत हमारे साथ क्या, हमारे अख्तलाफ क्यों, हम अहले बैत की सीरत को अपनाते नहीं इसलिए मुसीबत में रहते हैं। जिस दिन अखलाक अहले बैत को अपना लेंगे हमारी दुनिया भी कामयाब है, हमारी आखिरत भी कामयाब। सलावत पढ़िए मोहम्मद वाले मान, भूखे हो खाना खिला देंगे, मकरूज हो कर्जा अदा कर देंगे, सवारी नहीं है इंतजाम कर देंगे, मकान जब तक मदीने में हो तब तक हमारे मेहमान हो। जिस आदमी से कब बोली तो इंसान ही है ना, जानवर तो है नहीं यार, हमने लिए तो इनके लिए क्या क्या नहीं सुना, अभी दिन में सुना चुका कि मौला के लिए क्या क्या कुछ नहीं उड़ाया गया उसी शाम, हमने इनके लिए क्या क्या सुना, और ये आदमी उल्टा कह रहा है भूखे हो खाना खा लो, मकरूज हो कर्जा अदा कर देंगे, सवारी नहीं है उसका इंतजाम कर देंगे। ये आम बशर नहीं लगता बात कोई नहीं, देख रहे खाकी बशर और नूरी बशर का फर्क है, ये आम बशर नहीं लगता, बच्चा ऐसे ही उसको एहसास हुआ, अब पलटा ये हमारे जैसे बशर नहीं है। आवाज दी है हसन, जब शाम से चला था कोई पूछता सबसे बड़ा दुश्मन कौन है तो आपका और आपके बाप अली का नाम लेते, अब अगर कोई पूछे सबसे बड़ा दोस्त कौन है तो आपका और आपके बाप अली का नाम लेंगे। अजब नहीं इमाम हसन मुस्कुरा के आवाज दे, अगर पहले कत्ल हो जाता तब इसकी जगह कहा थी जवाब जहन्नम, लेकिन अब जब मोहब्बत अली दिल में आ गई है, मोहब्बत अहले बैत दिल में आ गई है, अब शाम वापस जाके अपने बिस्तर पर मर जाए तो कहा जाएगा, कहा पैगंबर कहेंगे मन माता अल्लाह पे आले मोहम्मद माता शहीदा, और जो शहीद मरता है उसकी जगह जन्नत। अब समझे नूरी बशर किसे कहते, नूरी वो है जो काली खा के हमें जन्नत का रास्ता दिखलाना चाहे, सवाल पढ़िए मोहम्मद वाले मोहम्मद के हमें बहिश्त तक पहुंचाने का जज्बा रखते हैं। कमी हमारी है, खता हमारी है, गलती हमारी है कि हमने अहले बैत को पहचाना नहीं, हमने आले मोहम्मद को पहचाना नहीं। अगर उसी आयत पर हमने फकत तवज्जो कर ली होती कि जहां कुरान ने कहा है
قل لا اسالكم عليه اجرا الا الموده في القربى کہہ دیجئے مجھ کو کچھ نہیں چاہیے مگر یہ کہ میرے قرابت داروں سے محبت کرو اگر ہم نے قرآن کا دامن نہ چھوڑا ہوتا اگر ہم نے قرآن کو اپنے سے سینے سے لگائے رکھا ہوتا اس آیت پر ہم نے توجہ کی ہوتی تو کبھی عطرت کا دامن نہ چھوٹتا جب قرآن اور عطرت دونوں ساتھ ہوتے کبھی ہم گمراہی کی راہ پر نہ ہوتے پروردگارہ محرم آ گیا ہے تیرا حسین یہ کہہ کے گھر سے نکلا ہے کہ پالنے والے حسین جو نکلے وہ فرما رہے انی خرجت لطلب الاصلاح فی امت جدی میں اس لیے نکلا ہوں تاکہ نانا کی امت میں اصلاح کر سکوں ایک بات اور رک کے کہہ دو پھر پتہ نہیں موقع آج آخری مجلس ہے پھر پتہ نہیں موقع ملتا ہے کہ نہیں ملتا پھر شب عاشور تو شب عاشور ہے پھر شام غریبہ تو شام غریبہ دس پانے کو کوئی حد نہیں ہے ایک صلوات پڑھیے محمد بھائی کیا مقصد ہے حسین کا انی خرجت لطلب الاصلاح فی امت جدی میں اس لیے نکلا ہوں تاکہ نانا کی امت میں اصلاح کر سکوں کیا تم نہیں دیکھ رہے ہو کہ لوگوں کو نیکیوں کا حکم نہیں دیا جا رہا ہے برائیوں سے منع نہیں کیا جا رہا ہے میں اس لیے نکلا ہوں تاکہ ان آمر بالمعروف وانہا عن المنکر لوگوں کو نیکیوں کا حکم دے سکوں برائیوں سے منع کر سکوں صرف مجلس کرنے کا نام شیعت نہیں ہے صرف مجلس کرنے کا نام عشق نہیں ہے جب تک مقصد حسین پر ہماری نظر نہ ہو مقصد حسین کیا ہے تاکہ ہم دیدار ہو جائیں مقصد حسین کیا ہے تاکہ ہم مذہبی ہو جائیں مقصد حسین کیا ہے تاکہ ہم اللہ والے ہو جائیں انسان جب مقصد میں کامیاب ہو جاتا ہے مصیبت برداشت کرنا آسان ہوتا ہے جب انسان کا مقصد پورا نہیں ہوتا تو اس وقت مصیبت کا احساس شاید کم ہو آج مصیبت کا احساس مثال دے دو بس اور اسی مجلس ختم ہے آپ کے ایک ماسٹر صاحب 10-12 ہزار تنخواہ بھی پاتے لیکن جب دیکھیے ٹوٹی چپل پھٹا پرانا لباس بیوی بھی پرانی چادر ہمیں یار بھائی صاحب اللہ نے آپ کو نوازا ہے دیا ہے یہ کیا بھگر بنا رکھی ہے آپ کل مولانا تنخواہ آپ کو پتا ہے خرچہ نہیں معلوم آپ کو کیا خرچہ ہے ماشاء اللہ کل 5,000 روپے تو بڑے بیٹے کو دیتا ہوں جو وہاں سے MBBS کر رہا ہے 3,000 روپے چھوٹے بیٹے کو فلاں جگہ بھیج دیتا ہوں 1,500 روپے مکان کا کرایہ دیتا ہوں 500 روپے بچتے ہیں 500 روپے مولانا اکثر ہوتا ہے چاول نمک ڈال کے ابال کے کھاتا ہوں فقط یہ میری بیوی یہ پھٹی چادر پہن رہی ہے اس کا سبب صرف یہی ہے میں نے کہا تو آپ پاگل ہیں کیوں بھی لاجا اولاد کے اوپر اتنا خرچ کر رہے ہیں اپنے اوپر خرچ کیجیے کرے مولانا ایک مقصد ہے کیا کہ کل تو میرا بیٹا ڈاکٹر بن جائے گا کل کو میرا بیٹا انجینئر بن جائے گا ایک باپ فاقہ کیوں کرتا ہے تاکہ بیٹا ترقی کر جائے ایک باپ فاقہ کیوں کرتا ہے تاکہ بیٹا ڈاکٹر بن جاتا ہے ایک 10 سال کے بعد معلوم ہوا کہ انہیں ماسٹر صاحب کا بیٹا MS ہو کر کے آیا ہے بمبئی ایف فڑا ہاسپٹل میں ہارٹ کا اسپیشلسٹ ہے 1.5 لاکھ روپے ایک آپریشن کا لیتا ہے لیکن شریف ایسا ہے اس نے کہہ رکھا ہے پپا جس کے لیے لکھ دیں گے اس کی فیس معاف ہم پہنچ گئے پرچی بھجوائی آدھے گھنٹے کے بعد چچا نکلے نہا دھو کر کے اتنا موٹا گتا بیٹھے دھس گئے اس کے اندر تھوڑی دیر کے بعد نہا کے نکلے میں نے کہا ماشاء اللہ ہمیں آپ کہنے جی وہی بچے ہی کے سب کرم ہے اللہ نے اس کو نوازا ہے بچے کی وجہ سے ہم کی ترقی ہے آپ کو یاد ہے مولانا آپ ہم کو ٹوکا کرتے تھے کہ تم یہ پھٹی چپل کیوں پہنتے ہو یہ تم ٹوٹی چپل کیوں پہنتے ہو یہ بیوی کو پرانی چادر کیوں اڑائے ہوئے اسی دن کے لیے میں نے ساری مصیبتیں برداشت کی تھی آج میرا بیٹا جب ڈاکٹر بن گیا ہے تو اس موقع کو یاد کر کے اتنی خوشی ہوتی ہے کہ اگر ابلے چاول نہ کھائے ہوتے تو یہ دن نصیب نہ ہوتا اگر پھٹی چادر بیوی نے نہ پہنی ہوتی تو یہ دن نصیب نہ ہوتا اس وقت تو تکلیف تھی لیکن آج بیٹے کی ترقی دیکھ کر کے تکلیف یاد کر کے تکلیف ہوگی کہ خوشی ہوگی کہ نہیں ہوگی لیکن اگر اسی کے برخلاف ہو جائے بجائے اس کے کہ ڈاکٹر بنتا 3 سال کے بعد 5 قطر میں ملوث ہو کے واپس آ گیا ساری زمین بیچنی پڑی باپ کو ساری جائیداد بیچنی پڑی باپ کو کسی صورت سے بچا کے لایا اب ملے ہم مولانا صحیح کہتے تھے آپ کاش ہم نے لڑکے کو علی گڑھ پڑھنے نہ بھیجا ہوتا کاش ہم نے خود کھایا ہوتا
हमने उबले चावल भी खाए, इस कमबख्त को पैसे भेजते रहे कि पढ़ लिख करके तरक्की करेगा, मगर उल्टा कातिल बन करके आया। उस वक्त तो उबला चावल बर्दाश्त कर रहे थे, एक उम्मीद थी, लेकिन अब जब याद आता है उबला चावल तो उस वक्त तकलीफ कम हुई थी, आज तकलीफ क्यों? इसलिए कि जिस मकसद के तहत चावल उबला खाया था वो मकसद पूरा नहीं। तो फितरत क्या है कि जिस इंसान जिस मकसद के लिए कुर्बानी देता है, जब मकसद पूरा हो जाता है कुर्बानी याद करके खुशी महसूस करता है, जब मकसद पूरा नहीं होता तो उस वक्त कम तकलीफ। अब पलट के कोई पूछे ज़ैनब ने बेरदाई क्यों इख्तियार की है, अब कोई पलट के पूछे उम्मे कुलसूम तैयार बदयार क्यों गई है, ताकि हम दीदार हो जाए, ताकि हम मजहबी हो जाए, ताकि हम अल्लाह वाले हो जाए। आज अगर हमारी औरतें पर्दे में रहेंगी, अगर हमारी औरतें ईमान के साए में रहेंगी, ज़ैनब को देख के खुशी होगी, जिस मकसद के तहत हम इब्ने ज़ियाद के दरबार में गए थे मकसद पूरा हो गया है, जिस मकसद के तहत हमने मुसीबतें बर्दाश्त की मकसद पूरा हो गया। लेकिन खुदा न खास्ता अगर हमारी औरतें बेपर्दा हो जाए, बेदीन हो जाए, लामज़हब हो जाए, तो कल को ज़ैनब को तकलीफ कम हुई होगी इब्ने ज़ियाद के दरबार में जाने में। आज हमारी बेरदाई देख के शायद ज़ैनब को अज़ियत ज्यादा हो, शायद उम्मे कुलसूम को अज़ियत ज्यादा हो। क्यों? इसलिए जिस मकसद के तहत हमने कुर्बानी दी थी तुमने वो मकसद हमारा पूरा नहीं किया। कोई पूछे हुसैन ने जवान के सीने से बर्ची का फल क्यों निकाला था, ताकि हम दीदार हो जाए, ताकि हम मजहबी हो जाए। आज अगर हमारे जवान मस्जिदों में नजर आएंगे, आज अगर हमारे जवान अल्लाह वाले हो जाएंगे, हुसैन को खुशी होगी कि जिस मकसद के तहत हमने जवान बेटे के सीने से बर्ची का फल निकाला है मेरा मकसद पूरा हो गया। लेकिन अगर हम सिनेमा हॉलों में जाए, हम बेदीन हो जाए, हम लामजहब हो जाए, कल अकबर के सराहे हुसैन को तकलीफ कम हुई थी, आज हमारी बेदीनी से मौला को तकलीफ ज्यादा हुई। बस मेरे भाइयों, आप बुजुर्गों से माफी चाहता हूँ, अपने जवानों से पूछता हूँ, ये बताओ मुहर्रम में क्या तय करके हमको उठना है? मौला अब तक जो गलती हो गई गलती हो गई, अब तक जो खता हो गई खता हो गई, मौला अब से दीदार बन जाऊंगा, अब से मजहबी बन जाऊंगा, अब से अल्लाह वाला बन जाऊंगा। मेरे आका तुम दुआ कर दो अपने अजादारों के लिए कि जिस मकसद के तहत आपने कुर्बानी दी थी हम उस मकसद को पूरा कर सके। वरना शरीफ इंसान जो होता है उसको अपनी औलाद से ज्यादा अपने भाई की औलाद से प्यार होता है, अगर इंसान शरीफ है। चुनांचे हुसैन ने सबको इजाजत दी है, अकबर का सामना नहीं किया ये और, लेकिन आसमान की तरफ रुख करके जे कहा ना कि पालने वाले कहा मतलब इजाजत हो गई। एक कासिम की जात वो है कि जिसके लिए साफ लफ्ज़ों में हुसैन का नहीं चाहे। हुसैन ने जुमला कासिम से कहा कि नहीं, बार बार माँ कहती है जाओ। आते हैं चचा का जवाब, तुम मेरे भाई की निशानी हो, तुम मेरे भैया की निशानी हो, तुम्हें कैसे मख्तल में जाने की इजाजत दे। रिवायत कहती है जब आजीज आ गए और ये एहसास हो गया कि आप चचा किसी सूरत से इजाजत देंगे तो राजी नहीं होंगे, रिवायत कहती है कासिम आए अपने इख्तिसासी खैमे, सर दोनों जानवरों के अंदर डाल करके रोना शुरू किया। माँ बच्चे का रोना बर्दाश्त नहीं कर सकती है, माँ दौड़ गए बेटा क्यों गिरिया कर रहे हो, क्यों रो रहे हो? कहा आप कहती है मख्तल में जाओ, चचा के पास जाते हैं वो इजाजत नहीं देते, फरमाते तुम मेरे भाई की निशानी हो। एक मरतबा माँ ने आवाज दी, बेटा याद है तुझको कि जब तेरे बाप का आखिरी वक्त था इमाम हसन ने तेरे बाजुओं पर एक तावीज बांधा था और ये कहा था बेटा कासिम जब सारी दुनिया का गम, जब सारी दुनिया का गम तेरे बाजुओं पर यकजा हो जाए, तेरे सीने पर यकजा हो जाए, तो इस तावीज को खोलना बेटा, इससे ज्यादा मुसीबत निकले वक्त के लिए नुसरत की इजाजत ना मिले, इससे बड़ी मुसीबत क्या हो। यही वक्त है खोलने का, तावीज खोलो। अब जो तावीज खोली उस पर इमाम हसन ने लिखा था बेटा असरे आशूरा मेरी तरफ से हुसैन की मदद कर। पर्चा ले लिया, आ गए अनुजान, इजाजत दे दीजिए मैदान में जाओ, तुम मेरे भाई की निशानी हो, तुम मेरे भैया की निशानी हो,
मैं तुमको इजाजत नहीं दे सकता हूँ। तकबंद में आवाज की मदद चचा, बाबा कह रहे हैं जाओ। आप कह रहे मत जाओ, बाबा कह रहे हैं जाओ। कहा तो ये बाबा का तावीज है, ये बाबा का बच्चा है। इमाम हुसैन ने बहुत दिनों के बाद जो भाई की तस्वीर देखी, रिवायत के आंखों से लगाया, कासिम को जेठी से लगा करके भूत भूत के गिरिया करना शुरू किया। ये बेटा कासिम जबरदस्त बारिश जाओ। जनाबे कासिम का कौन 13 बरस का सिंह कहते इतने कम सिंह थे जो उठा के घोड़े को बिठवा जा रहे। जो रकाब है ना, उस रकाब तक कासिम का पैर पहुंच नहीं रहा। कस्बे को काट करके छोटा किया गया तो कासिम का पैर नकाब गया। अब अंदाजा कर सकते हैं शायद पहली जंग रही हो यतीम इमाम हसन की। लेकिन पहली जंग और महारत देखिएगा, जैसे ही जनाब कासिम मैदान में आए, हजरत शामी 4000 सवार के बराबर है। खुद उसको भी अपनी बहादुरी का एहसास है, खुद उसको भी इस बात का डर रहा है कि मैं बहादुर। चुनाचे उमर साथ ने इसे कहा, इस बच्चे के मुकाबले में हजरत को बुरी लग गई बात।